నా పేరు అత్తికలి నేను ఇక్కడ నుంచి పక్కనే కూడా వచ్చాను ఫైవ్ కిలోమీటర్స్ గుడి ఇక్కడిని బేగంపేట్ బేగం అత్తికలి నా పేరు నేను ఇక్కడ ఎందుకు వచ్చిన అంటే నా నైన్టీ వన్లో నా ఫాదర్ ల్యాండ్ పర్చేస్ చేసిన ఇది సేల్డ్ ఉంది రిజిస్టర్డ్ డాక్యుమెంట్స్ ఉంది ఇది రిజిస్టర్డ్ డాక్యుమెంట్ సేల్డ్ ఉంది ఇది ఇది ఎంఆర్ఓ పోతే ఆర్ఏ దగ్గర పోతే ఎంఆర్ఆర్ చెప్తున్నా ఇది సేల్ కాదు అక్కడ సేల్ వేస్ట్ ఉంది नो एंट्री नो एंट्री वैल्यू नो एंट्री की value है पे ये रजिस्ट्री की वैल्यू नहीं है पे बोल रहे मेरे को कंप्लेंट्स भी है एमआरओ और कलेक्टर ऑफिस को मैं कंप्लेंट भी करा मैं ये एमआरओ कलेक्टर ऑफिस को कंप्लेंट भी करा ये कलेक्टर लेटर है देखिए स्टैम्प भी है वो लोग बोल रहे है?

डॉक्यूमेंट्स नहीं चलते, नो इन्ट्री भी ने चलते। पे, नो एंट्री नहीं चलते देख लेना तो फिर वहाँ लो, अच्छा। अच्छा। गवर्नमेंट लैंड पे नो एंट्री कौन करे पे रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, का काम है गवर्नमेंट लैंड की सेफ करना इतना बड़ा पे रूम्स बन रहे वहाँ पे टोटल पूरा गवर्नमेंट लैंड पचास एकड़ था वहाँ पे पूरा खत्म होते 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 चार पांच एकर बचे हुआ है तेलंगाना मेरा चार फ्लाट से मेरे चार्ड चार फ्लाट से।, चार से मेरे वहाँ पे जाके बोले तो नहीं एमआर को बोले RA को बोले तो लोकल वहां मेरे को बोला ये बताया मैं, ये डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स बताया हमें है मेरे पास मेरी जमीन है मैं आता बराबर आता हूँ मैं नहीं अन्ना कर बैठ के सेट करो कहते अन्ना कहते कौन की बी आर एस पार्टी का काउंसलर गते वहाँ पे उसका करके महेंद्र यादव है उसका नाम उसके महेंद्र यादव के मेरे पास रिकॉर्डिंग है उन्हें एक आदमी को भेजा था आदमी के रिकॉर्डिंग से ये जगह छोड़ दो दूसरी जगह ले लो वर उसको कॉल करा महेंद्र को महेंद्र की वॉइस रिकॉर्डिंग पूरा है मेरे पास मैं बोला महेंद्र गन्ना का इन्वॉल्वमेंट क्या है इसमें काउंसिलर का वो तो गवर्नमेंट लैंड है वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है कलेक्टर ऑफिस है हम लोग उनकन जाते वहाँ गए तो कई को जा रहे बोलते बोल रहे हो मैं डेमोल्यूशन करा एक बार आर आ रहे, रहे मैडम के लिए दस बार गया तो एक बार आए मैडम डेमोलिशन कराए एक वॉल तोड़ के चले गए नो बाहर का पूरा वैसे लोग आ रहे हैं वहाँ पे तो मेरे को महेंद्र यादव फोन कर रहे हैं अरे मैं तुम्हारे ना देता हूँ फिर कहीं को कंप्लेंट्स कर रहे थे इन्वॉल्व क्या है महेंद्र यादव का मेरे को इंक्वायरी होना महेंद्र यादव का इन्वॉल्वमेंट वो लैंड पे क्या है मेरे पास रजिस्टर डॉक्यूमेंट से मेरे को जो करना है मैं लीगली करता हूँ वो लोग इलीगल कर रहे हैं मैं लीगल ही कर रहा हूँ फिर भी हम लोग परेशान कर रहे हैं चार पाँच साल से फिर रहे ये मेरा एक इशू नहीं है वहाँ पे बहुत सारे लोगों का इशू है वहाँ पे बहुत सारे लोग आए कितने लोग मैं बोल भी नहीं सकता हूँ अच्छा। महेंद्र यादव वापिस के पास एक बार जाके बैठ के बात कर रहा हूँ तो ऐसे सेलिडा है मेरे को फीस शायद सेलिडा बता रहा हे मेरे पास सेलिडा उसके बोले बगर कोई भी वहाँ भी बोटे लगा सकते कते गवर्नमेंट लैंड है।, है तो फोन भेजा आपको पहले गवर्नमेंट लैंड नहीं था दो हजार आठ के बाद हुआ करते गवर्नमेंट लैंड दो हजार आठ में गवर्नमेंट लैंड ले ली करते वापस रजिस्ट्री हुई सिस्टम ऑनलाइन चेक कर सकते हैं आप रजिस्टर डॉक्यूमेंट्स है हर चीज़ें हमारे पास 2008 के बाद गवर्मेंट हो गई चलो ठीक है बोल के हमला रुक गए तो दूसरे लोग कैसा बना रहे वहाँ पे कैसा बना कौन देना लोगों को बनाने यहाँ परमिशन ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट है वहाँ पे क्या कर रहे हैं वहाँ पे एमआर मैडम आ मैडम क्या कर रहे हैं वहाँ पे वहाँ पे एक्शन क्या क्यों नहीं ले रहे वो लोगों पर केसेस बुक करो आप ड्रेस पासस बुक कराओ आप मेरे पास रजिस्टर है मेरे को नहीं आना बोल के बोल रहे नो एंट्री वाले वहाँ पे बना रहे जो बनाए जो वहाँ पे नो एंट्री करे उस पर केसेस बुक कराओ भाई ड्रेस पासिस बुक कराओ आप जो वहाँ पे बना के लोकल रह रहे वहाँ पे ये जुल्म हो गया ये पिछले साल हमारे जो भी जुल्म हुआ हो गया अब हमारे को तेलंगाना सीएम से न्यू सीएम जो है हमारे रेवंत रेड्डी साहब उनसे रिक्वेस्ट है हमारे को को ये केस स्टडी करिए आप लैंड के जो भी जितने भी लैंड क्राइपर आए वो केस की स्टडी करिए वो लोगों सख्त से सख्त एक्शन लीजिए नो एंट्री जो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स पर जो नो एंट्री कर रहे गवर्नमेंट पर जो नो एंट्री करके कर बेच रहे वो लोगों पे एक्शन लो आप बी आर एस पार्टी कहे अंदर क्या बोल रहा है अभी अंदर बोले एप्लीकेशन लिखा हमें प्रूफ बताओ तो प्रूफ बताया हम उन्होंने बोले ठीक है आपको रिस्पॉन्स बराबर हम साथ देते हैं आपको आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स हैं आपके जो भी, जो भी पूरे आप सबमिट करो आप, आपको विद इन डेज में आपको रिस्पॉन्स मिलता है बोल के बोल रहे अब आप हम आपको बहुत भरोसे से बहुत उम्मीद से हम यहाँ पे आए प्रजा दरबार जो तेलंगाना सीएम हमारे पब्लिक केयर से जो निकाले हम एक भरोसे से आए हमारे उन पे भरोसा है हमारे को हम रिक्वेस्ट है कि इंसाफ करो हमारे को गवर्नमेंट बदल गया ना क्या गया उधर दुनिया को गया वहाँ पे एम आर ओ कल ही बात करा एम आर ओ मैडम से नहीं नहीं मैं देख लू वहां का मैं तोड़ दी बोल के बोल रहे काउंसलर का तो पता नहीं है अभी तो उसका आता है ना पता है रिसेंटली पार्टी चेंज होने से पहले हम जाते थे पे हम डर आता था हमारे को नहीं कर सकते नहीं कर सकते डरा रहा कर रहा सोप कर रहा हमारे को तो हम तंग आ गए हम वो पार्टी से तंग आ गए थे हम हम इंतजार कर रहे थे हम अब हमारे को इंसाफ करने वाली पार्टी हमारे को आई हमारे डी साहब से हमारे को उम्मीद है हमारे भरोसा है बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग परेशान है वहाँ पे रजिस्टर डॉक्यूमेंट्स फिर रहे भाई किसी के घर में शादी के मसले रहते किसी के घर में मेडिसिन का मसला रहता कुछ भी मसले थे ये लैंड और जितने भी है वो टू मच कर दिए वहाँ पे अब रिसेंटली खैसर नगर में जो फुबुल्लापुर में देखे ना रिसेंटली वन वीक पहले कितना डेमोलेशन करा दिए पूरा टोटल डेमोलेशन करा दिए वहाँ भी वैसे डेमोशन कराओ भाई गवर्नमेंट लैंड्स पे कैसा स्किप्स कर रहे गवर्नमेंट वाले गवर्नमेंट लैंड ग्राबर गवर्नमेंट लैंड को कैसा स्किप कर रहे डेमोलेशन कराओ एम आओ डीगल एम आर और आर से रिक्वेस्ट है हमारी गवर्नमेंट लैंड की आप हिफाजत करिए आपका काम है वो हिफाजत करना हम आपको बोल रहे हम आपको प्रूफ दे रहे हम आपको फोटो सेंड कर रहे गवर्नमेंट लैंड पे वहाँ पे लोग बना रहे बल्कि फिर भी आप एक्शन नहीं ले रहे

रजिस्ट्री भी नहीं चलना वहाँ, न एंट्री भी नहीं चलना अगर गवर्नमेंट लैंड है तो अगर वो गवर्नमेंट लैंड नहीं है तो मेरी रजिस्टर डॉक्यूमेंट मेरी लैंड मेरे को होना वो लैंड पे केसेस बुक कराओ